हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F13 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हम अपने हमारे मोबाइल फ़ोन में जो है ना स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की समस्याएँ जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला काम ये करना है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो ब्लूटूथ होता है, अगर ये ब्लूटूथ आपका किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आएगी। तो आपके फ़ोन का जो ब्लूटूथ है, अगर आपका ये ब्लूटूथ चालू रहता है तो इसे आपको बंद कर देना है। अभी आपको ये भी कन्फर्मेशन करनी है कि आपके फ़ोन का अगर एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है, ठीक है। और ये भी आपको कन्फर्मेशन करनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन जो है ना अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा देना है, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ सेटिंग्स मैंने आपको बताई, ये सेटिंग्स अगर चालू रहेंगी इनमें से कोई भी एक, तो आपका जो है ना स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, तो ये सेटिंग्स आपको बंद रखनी है, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है ना वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं है, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे आपको टैप करना है। आपको जो है सॉफ्टवेयर अपडेट के इस पेज में डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का जो सॉफ्टवेयर होगा वो अपडेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। आपको यहाँ पर एक काम और करना है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको जो है हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। क्योंकि देखिए हम अपने फोन का जब रेगुलर यूज करते हैं तो हमारे फोन के जो स्पीकर में ना थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, चिपक जाती है, जिसकी वजह से हमारे फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन का स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, फोन को आपको रीसेट ना तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करता है, तब आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज आपको अपने फोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए आपको जो है मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। तो आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस आपको बताया, सारे प्रोसेस आपको यूज करने, तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए तो आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा, ठीक है।